जो बॉयकॉट करना, इंडिया वाले मैच को बॉयकॉट करना, ये जियोपॉलिटिकल से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है। पहला तो ये है कि ये इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न साइड को डिस्टेबलाइज करना चाहता है। खासकर आपका चिकन नेक शिलीगुड़ी से लेकर आपका जो है पूरा मिजोरम तक, मिजोरम उसके बाद अगरतला, आपका त्रिपुरा, उसके बाद आसाम का सिलचर, करीमगंज, जो इसके जो पूरे बॉर्डर लगते हैं, मेघालय, इन जगहों को, धुबरी जो है, इन बॉर्डर्स को जो है, इन एरियाज को जो है वो टारगेट करने की सोच रहा है। और बांग्लादेश के साथ मिलकर, क्योंकि बांग्लादेश में बोर्ड इलेक्शंस हैं, आपके 12 तारीख को इलेक्शंस है और 15 तारीख को मैच है, तो मोस्ट प्रोबेबली वो मैच खेल लेगा, क्योंकि वो खाली एक शो कर रहा है, अपने कार्ड फेंक रहा है, ताकि पाकिस्तान के भी जो पॉलिटिकल जो मैसेजिंग हो सके वो भी हो जाए, और बांग्लादेश को भी पॉलिटिकल मैसेजिंग हो जाए कि हम आपके साथ हैं और हम आपके सपोर्ट के लिए हम इतने दूर तक आगे आए। बट वो चाहते हैं कि उनके फ्रेंडली रिलेशंस उनके बने रहे। बलोच लिबरेशन आर्मी ने 12 जगह पे जो है वो फिदाइन अटैक्स किए हैं, और 12 जगह पे इन्होंने बहुत मैसिव तरीके से अटैक किए हैं, स्ट्रेटेजिकली इनको जो है नुकसान पहुंचाया है। तो इससे जो है पाकिस्तान गवर्नमेंट जो है और पाकिस्तान की जो आर्म्ड फोर्सेस है वो बहुत बौखला गई है, और उसने एक नैरेटिव बनाने की भी कोशिश की है कि इंडिया ने इसमें सपोर्ट किया है, फाइनेंशियल सपोर्ट किया है, और एक्सप्लोसिव्स और इस तरीके की स्ट्रेटेजिक चीज़ों के लिए उसको सपोर्ट किया है। पाक आर्म्ड फोर्सेस के 200 आर्मी मेंबर्स जो है, सोल्जर्स जो हैं वो मारे गए हैं। तो वो किस मुंह से बताएगा कि जो है यहाँ एक तरफ तो वो ब्लेम कर रहा है इंडियन गवर्नमेंट को, और दूसरी तरफ जो है वो इंडिया के साथ ही खेलेगा। पाकिस्तान जो है वो पॉलिटिकल मैसेजिंग करना चाह रहा है कि हम जो है हमारे देश के साथ है, हमारे आर्म्ड फोर्सेस के साथ है, कि भैया इस तरीके की हरकत अगर हमारे साथ होगी तो हम जो है वो मैचेस नहीं खेलेंगे। और दूसरी बात, वो दर्शाना चाहता है, वर्ल्ड क्रिकेट को दर्शाना चाहता है कि हमारा भी एक श्रेय है, कि हमारी वजह से ही जो है ये क्रिकेट चलती है। ये उसकी गलतफहमी, मैंने इसलिए पहले भी कहा था, आपने वो पाल रखा है। क्या? गलतफहमी। फाइनेंशियल तौर पे थोड़ा बहुत तो, क्योंकि जो एस्टिमेट्स है उस एस्टिमेट्स तक तो वो नहीं पहुंच पाएंगे, लेकिन उससे बहुत ज्यादा फर्क जो है बीसीसीआई को नहीं पड़ेगा। बट ये एक जिंक्स जो है, ये जो है एक गलतफहमी जो है, उसकी वो गलतफहमी वो बहुत हद तक दूर हो जाएगी।